واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا صدق الله العظيم. عزیزان محترم، سیدی شیخ الاسلام حافظ محمد انوار اللہ فاروقی علیہ الرحمۃ والرضوان بانی جامع نظامیہ نے جو ہے اپنی کتاب انوار احمدی کا آغاز سفیان بن عیینہ رضی اللہ تعالی عنہ کے قول سے فرمایا کہ من احب شیئا اکثر ذکرہ، کہ جو آدمی جس چیز سے محبت کرتا ہے اس کا کثرت سے ذکر کرتا بھی ہے اور سننا بھی پسند کرتا ہے. تو لہذا آج ہمارا یہ ذکر کرنا اور یہ ذکر سننے کے لیے جمع ہونا، یہ وقت کی قربانی، یہ اس بات کی علامت ہے کہ ہمیں اہل بیت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور تعلق ہے. اور اہل بیت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق ہمارے ایمان کی کمال، ہمیں ایمان میں کمال پیدا کرنے، ہمارے ایمان میں کمال پیدا کرنے کا ذریعہ ہے. چنانچہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من نفسی و عطرتی احب الیہ من عطرتی و ذاتی احب الیہ من ذاتی، کہ تم میں سے کوئی آدمی اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میری ذات اس کے نزدیک اپنی ذات سے زیادہ محبوب نہ ہو جائے اور میری آل اس کے نزدیک اس کی آل سے زیادہ محبوب نہ ہو جائے اور میں اس کے پاس اس کے نفس سے زیادہ عزیز نہ ہو جاؤں، میری جان اس کے نزدیک اپنی جان سے زیادہ عزیز نہ ہو جائے. تو لہذا یہ کمال ایمان کی دلیل ہے کہ اپنی ذات سے زیادہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا، اپنی جان سے زیادہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا اور اپنی اہل و عیال سے زیادہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا. چنانچہ یہ کمال ایمان کا بھی جو ہے نا ذریعہ ہے، اور دوسرا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم سے مطالبہ بھی ہے. چنانچہ قرآن کریم میں دوسرے مقام پر اللہ رب العزت نے فرمایا قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربیٰ، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ میں تم سے اس تبلیغ و ارشاد کے بدلے میں کہ میں نے تمہیں اللہ کا عرفان، اللہ کی پہچان کروائی، میری وجہ سے تم نے خدا کو پہچانا، دین اسلام کو اپنایا، دنیا و آخرت کی سعادت مندی ملی اور خیر امت کا لقب تمہیں جو ہے نا ملا، بہترین امت کا لقب تمہیں ملا اور تمام امتوں میں سب سے پہلے جنت میں جانے کے حقدار تم قرار پائے، تو یہ تمام فضیلتیں جو میرے حوالے سے میرے طفیل سے ملی ہے وہ اس کے بدلے میں مجھے تم سے کوئی چیز کا میں مطالبہ نہیں ہے. ہاں اگر تم سے میرا مطالبہ یہ ہے، کوئی دنیاوی اجر اس کا مطالبہ نہیں ہے، بلکہ الا المودۃ فی القربیٰ، مگر رشتہ داری کی محبت. اس آیت کی جو ہے پانچ طرح سے تفسیریں کی گئی ہیں، لیکن میں اس کے بارے میں موضوع سے متعلق جو ہے نا دو تفسیریں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں کہ الا المودۃ فی القربیٰ کی دو تفسیریں کی گئی ہیں. ایک تفسیر تو یہ کہ میں نے تمہیں جو بھی دیا، میری وجہ سے تمہیں جو بھی نعمتیں اور مقام حاصل ہوا، اس کے بدلے میں تم سے مطالبہ کرتا ہوں کہ تم میرے اہل بیت سے محبت کرو. ایک معنی تفسیر یہ ہے کہ تم میرے اہل بیت سے محبت کرو اور میرے اہل بیت کو تکلیف مت پہنچاؤ. میرے اہل بیت سے محبت کرنے میں میرا کوئی فائدہ نہیں ہے بلکہ تمہارا ہی فائدہ ہے، کیونکہ اگر تم میرے اہل بیت سے محبت کرو گے تو میرے حوالے سے جو بھی نعمتیں تمہیں ملی ہیں اس میں کمال پیدا ہوگا اور پھر تمہاری آخرت بھی بہتر ہوگی، تمہاری دنیا بھی بہتر ہوگی، کیونکہ خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے من احبنی و احب ہذین کان رفیقی فی الجنہ کان معی فی الجنہ او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، جو مجھ سے اور یہ حسنین کریمین سے محبت کرتا ہے وہ جنت میں میرا ساتھی ہوگا. یہ دوسری حدیث میں یہ بھی ہے کہ جو ان دونوں صاحبزادوں سے اور ان کے والدین سے محبت کرے گا وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا.
और जो नबी पाक सल्लल्लाहु अगर तुम इनसे मोहब्बत नहीं करोगे, इनसे बुग्ज़ करोगे, तो तुम्हारा ही नुकसान है कि जिसने इनसे बुग्ज़ रखा उसने मुझसे बुग्ज़ रखा, और जो मुझसे बुग्ज़ रखता है वो दुनिया व आखिरत में नाकाम और नामुराद होता है। तो लिहाजा जो नेमतें एक इंसान को एक नेमत मिलती है, तो एक नेमत मिलने के बाद उस नेमत को वो नेमत जो है ना को बाकी रखना भी एक ज़रूरी है। तो अगर इन जो नेमतें हमें मिली हैं उन नेमतों की अगर बका चाहते हो, ईमान हो, हिदायत हो, जो भी हो नेमतें जो तुम्हें मिली है वो अगर तुम्हें उन्हें बाकी रखना चाहते हो तो मेरे अहले बैत की मोहब्बत तुम्हारे लिए ज़रूरी है, और जो है ना उन्हें अगर खोना चाहते हो तो फिर उनसे बुग्ज़ और अदावत तुम्हारे लिए काफ़ी है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, तो जिस तरह कसरत ज़िक्र यानी ज़िक्र कसरत से करना, ज़िक्र कसरत से सुनना ये मोहब्बत की अलामत है, इसी तरह अहले बैत की इत्तबा करना भी मोहब्बत की अलामत है, उनके रास्ते को अपनाना भी मोहब्बत की अलामत है, उनके नक्शे कदम पर चलना भी मोहब्बत की अलामत है। बहरहाल मैंने आयत की एक तफसीर ये बतलाई कि जो है ना मैं तुमसे मुतालबा नहीं करता मगर कोई अजर का, कोई माल का, कोई दौलत का मुतालबा नहीं करता, मगर ये मुतालबा करता हूँ कि मेरे अहले बैत से मोहब्बत करो। एक तफसीर तो ये है, और दूसरी तफसीर ये है कि मैं तुमसे तबलीग व इरशाद के मामले में तुम तक मैं जो दीन पहुँचाया मैंने उस पर किसी चीज़ का मुतालबा नहीं करता, मगर ये कि तुम अपने रिश्तेदारों से जिस तरह मोहब्बत करते हो उस तरह मेरे अहले बैत से मोहब्बत करो। जिस तरह तुम्हारे रिश्तेदार तुम्हारे अजीज़ हैं उसी तरह मेरे रिश्तेदार भी तुम्हें अजीज़ होने चाहिए। तुम्हारे घर वाले तुम्हें जितना अजीज़ है उसी तरह मेरे घर वाले भी तुम्हारे पास उतने अजीज़ होनी जो है ना चाहिए। तो चुनाचे अब अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इरशाद गिरामी है, आप फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुब्बु आली मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुम मिन हुब्बी आली औ कमा क़ाल, कि जो है ना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आल की मोहब्बत मेरे नज़दीक अपने घर वालों की मोहब्बत से ज़्यादा है, मेरे नज़दीक अपने घर वालों की मोहब्बत से जो है ना ज़्यादा है। तो लिहाजा अज़ीज़ान मोहतरम, तो ये मोहब्बत जो है ना एक ज़िक्र का कसरत ज़िक्र भी एक मोहब्बत की अलामत है, और इत्तबा और पैरवी भी एक मोहब्बत की अलामत है। चुनाचे खुतबा मसरूरा के बाद मैंने जिस आयत मुबारका की तिलावत का शरफ़ हासिल किया उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद गिरामी है वअतसिमु बिहब्रिल्लाह जमीअ वला तफर्रकू, कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो और जो है ना उसमें तफरीका मत डालो, उसमें इंतशार का शिकार मत हो जाओ, और फ़िरक़ों में उस मामले में मत बढ़ जाओ। तो फिर वो अल्लाह की रस्सी कौन सी है जिसको थामने का हुक्म दिया जा रहा है और उस मामले में इंतशार और तफरीका और फ़िरकाबंदी से बचने का हुक्म दिया जा रहा है, वो ये है कि फिर वो अल्लाह की रस्सी क्या है उसकी तफसीर को बयान करते हुए जो ना इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि नहनु हब्लुल्लाहि अल्लज़ी क़ाला फ़ीही, कि हम अहले बैत हैं जो जिनके बारे में अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह की रस्सी है, अल्लाह ने जिस रस्सी को थामने का जो है ना हुक्म दिया है वो रस्सी हम अहले बैत हैं। और फिर अहले बैत के बारे में तफरीका जब ये तय हो गया कि अल्लाह की रस्सी अहले बैत किराम हैं, और कुरान हदीस में सरकार ने फरमाया कि देखो इन्नी तरक्तु फीकुम मा इन अखज़्तुम बिही लन तज़िल्लु किताबुल्लाह व इदरती अहले बैती, कि देखो मैंने तुम्हें दो चीज़ों को छोड़ा है, एक अल्लाह की किताब और दूसरे मेरे अहले बैत, अगर इनको थाम लोगे तो तुम अभी हरगिज़ गुमराह जो है ना नहीं होगे। और फिर जो है ना अहले अफ़रान करीब हदीस मुबारका में सरकार ने दूसरे मुकाम पर फरमाया जो है ना असहाबी कन नुजूम, मेरे सहाबा सितारों के मानिंद है, तुम जिसकी इक्तदा करोगे हिदायत पा जाओगे। तो लिहाजा अहले बैत के बारे में तफरीके का शिकार मत हो जाओ, अहले बैत की रस्सी को थाम लो तफरीके का शिकार मत हो जाओ। तो तफरीके का शिकार कैसा हो गए, अहले बैत को थाम कर तफरीके का शिकार कैसा हो गए, तो बतलाता चलूँ अज़ीज़ान मोहतरम, बाज़ लोगों ने अहले बैत को थामा लेकिन उसमें गुलू करते हुए सहाबा को बुरा भला कहा तो वो जो है ना हिदायत से रास्ते से हट गए। उनमें तीन तरह के लोग पैदा हो गए, एक ने तो अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मोहब्बत में अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इतना बढ़ा दिया कि खुदा के साथ उनको शरीक कर दिया, उनको भी खुदा बना दिया, तो मुशरिक हो गए। तो अहले बैत की मोहब्बत में गुलू करने वाले क्या हो गए, गुलू करने वाले एक उस मुकाम तक पहुंच गए कि ज़्यादती करने वाले और जो है ना इफ़रात ज़्यादती करने वाले वो इस मुकाम तक पहुंच गए कि वो अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को खुदा बनाकर वो अल्लाह के साथ शिर्क कर बैठे और मुशरिक बन गए।
और बाज लोग जो है ना अहले बैत अथार रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन की मोहब्बत में गुलू करके वो अली रज़ी अल्लाह तआला को सरकार की रिसालत में शरीक कर दिए, और जिस तरह सरकार को उन्होंने रसूल माना अली रज़ी अल्लाह तआला को भी रसूल माना, इस तरह वो भी क्या हो गए, दीन इस्लाम से खारिज हो गए, क्योंकि सरकार खातमुन नबीयीन है, आपके बाद कोई रसूल आने वाला नहीं है। ये दूसरी बात है। और तीसरे वो जो है ना वो लोग ऐसे शिकार, बाज़ लोग जो है ना अहले बैत की मोहब्बत में आकर सहाबा से जो है ना गुलू कर बैठे, सहाबा को गुलू सहाबा की शान में गुस्ताखी कर बैठे और सहाबा को बुरा भला कह बैठे, तो वो राह हिदायत से भटक कर गुमराह हो गए। तो इन लोगों ने अहले बैत की रस्सी को नहीं थामा, क्योंकि अहले बैत ने सिर्फ अपनी मोहब्बत का हुक्म नहीं दिया बल्कि सहाबा की भी मोहब्बत का हुक्म दिया था। अहले बैत ने सहाबा की भी मोहब्बत का हुक्म दिया, सहाबा की भी ताजीम का हुक्म दिया और सहाबा को भी बुरा भला कहने से जो है ना परहेज करने का हुक्म दिया और सहाबा की भी इज्जत और एहतराम करने का हुक्म दिया। तो इन्होंने सिर्फ अहले बैत को थामा, उनके मिजाज को, उनके अकीदे को, उनके हुक्म को और उनके जो है ना अहकामात को नहीं थामा। तो नतीजे में क्या हो गया, गुमराह हो गए। नतीजे में क्या हुआ, गुमराह हो गए। और एक फिरके ने सहाबा को थाम लिया और सहाबा को अपना लिया और सहाबा के मामले में आकर वो इस कदर गुलू कर बैठे कि अहले बैत के दुश्मन हो गए, यहाँ तक कि उन्होंने अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद भी कर दिया। तो उनको जो है ना खवारिज कहा जाता है। खवारिज, उनको खवारिज इसलिए कहा जाता है कि ये फ़िरका अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में दौरे खिलाफत में पैदा हुआ। उसको खवारिज कहने की दो वजूहत हैं। एक तो ये वजह है कि जो है ना वो दीन से निकल गए, क्योंकि सरकार ने इनके ताल्लुक से फरमाया कि यखरुजून मिनद दीन कमा यखरुजु सहम मिनर रमिया, कि ये दीन से ऐसे निकल जाएंगे जैसे तीर शिकार से आर पार हो जाता है। तो इस वजह से उनको खवारिज कहा जाता है। खवारिज माने निकले हुए, निकले हुए, या तो दीन से निकले हुए या अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के खिलाफ उनकी इत्तबा से निकले हुए और उनके खिलाफ बगावत करने वाले, उनकी इत्तबा से खारिज हो गए। तो लिहाजा ये वो हो गए। और नतीजा क्या निकला, जो है ना सरकार ने बतला दिया कि वो दीन से ऐसे निकल जाएंगे जैसे शिकार तीर शिकार से निकल जाता है, तीर शिकार से निकल जाता है। और फिर दूसरे मुकाम पर सरकार ने फरमाया किलाबुन्नार, वो दोजख के कुत्ते हैं, उनको दोजख के भी कुत्ते कहा गया। तो लिहाजा जिन्होंने अहले बैत को के अखबाल को सही तौर पर न थामा, वो एक तो ये इधर चले गए, मुशरिक हो गए, ईमान से निकल गए या गुमराह हो गए, और एक भी दीन से खारिज हो गए और जहन्नम के कुत्ते बन गए। लेकिन जिन्होंने अहले बैत को सही माना में थामा, जिन्होंने अहले बैत से भी जो है ना मोहब्बत की और जिन्होंने जो है ना सहाबा से भी मोहब्बत की, वो दुनिया व आखिरत में कामयाब व कामरान रहे, वो है अहले सुन्नत, वो है अहले सुन्नत। तो अहले बैत को थामने का मतलब यह है कि अहले बैत को भी थामो और सहाबा इकराम को भी थामो, क्योंकि अहले बैत ने सहाबा की भी इक्तिदा की है। सय्यदुना अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ पर भी बैत की, उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ पर भी बैत की और उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ पर भी बैत की है। और यहां तक भी फरमाया है कि अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने यहां तक भी फरमाया मन फज़लनी अला अबी बकर व उमर जलतुहु मिअत जलतुहु हद्द अलफरिया औ कमा काल, कि अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि जो मुझे अबू बकर और उमर पर फजीलत देता है, मैं उसको इल्जाम लगाने की सजा में कोड़े लगाऊंगा। क्योंकि ये इल्ज़ाम है, मुझे अबू बकर और उमर पर फजीलत देना ये इल्ज़ाम है। तो रवाफिज हजरा शिया हजरात अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को जो है ना वो अबू बकर और उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु पर फजीलत देते हैं और वो है ना वो अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की जुबानी ही वो सजा के मुस्तहिक है और मुजरिम है। और अहले सुन्नत वल जमात जो है अहले बैत को भी जो है ना थामते हैं और सहाबा इकराम को भी थामते हैं। तो सही माना में अहले बैत को थामने वाले अहले सुन्नत वल जमात है। और इसकी मिसाल हदीस में दी गई कि जो है ना हदीस में सहाबा और अहले बैत को थामने की एक मिसाल दी गई, वो मिसाल मैं आपके सामने जिक्र करता चलूँ। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या फरमाया कि मतलु अहली बैती का मतलु सफीनती नूह मन रकिबहा फकद रजा वमन तखल्लफा अन्हा फकद हलका औ कमा काल अलैहि सलातु वसलाम, कि जो मेरे अहले बैत की मिसाल कश्ती की तरह है, जो उस पर सवार हुआ वो जो है ना नजात पा गया, जो उसको जो है ना छोड़ दिया पीछे रह गया वो हलाक हो गया। फिर सहाबा के ताल्लुक से फरमाया कि मेरे सहाबा सित असहाबी कन नुजूम भी अय्यहिम इक्तदैतुम इहतदैतुम, कि मेरे सहाबा सितारों की मानिंद है, जिस किसी की भी इक्तदा करो हिदायत पा जाओगे। तो एक है कश्ती और एक है तारे, कि समान जो है ना जमाने साबिका जमाने में, आज तो खैर जो है ना आपको
जहाज़ में भी कश्तियों में भी जो है ना खुतुबनुमा आ गया है, वो रास्ता बता रहा है, वो बहरहाल आज टेक्नोलॉजी तरक्की कर चुकी है, लेकिन साबिका ज़माने में जो है ना समंदरी जो सफ़र होता था वो सितारों पर मुनहसर होता था, सितारों से सिमत मुतय्यन की जाती थी, सितारों से मंजिल मुतय्यन की जाती थी। अब मैं आपको बतलाता चलूँ, एक शख्स वो है जो कश्ती में तो सवार हो गया, कश्ती में तो सवार हो गया लेकिन सितारों की रहनुमाई हासिल नहीं हुई, तो समंदर में फिरते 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 जिंदगी ख़त्म हो जाएगी, डूब जाएगी, लेकिन उसे मंजिल नहीं मिलेगी, मंजिल नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि उसे रास्ते और सिमत का पता ही नहीं है, किधर जाना है पता ही नहीं, तो बहरा समंदर में घूमते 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 ख़त्म हो जाएगा। ये एक मामला हो गया। तो सिर्फ कश्ती में बैठकर वो पानी पर तैर तो सकता है लेकिन मंजिल मकसूद को नहीं पहुंच सकता, पानी में डूबने से बच सकता है लेकिन मंजिल मकसूद को कभी भी नहीं पहुंच सकता। एक शख्स वो है जो कश्ती ही नहीं लिया, उसे मालूम है कि सिमत इधर जाना है, रास्ता इधर है, लेकिन सवारी के लिए कश्ती ही नहीं है, तो वो तैर कर तो समंदर पार नहीं कर सकता, किनारे पर ठहर कर मंजिल की आरजू करता हुआ रहता है लेकिन मंजिल उसे मिल नहीं सकती। तो लिहाजा जो है ना अहले बैत की मोहब्बत में गुलू करके सहाबा को तर्क कर देते हैं, उनकी मिसाल कश्ती में बैठकर भटकने वाले की तरह है। जो सहाबा की मोहब्बत में अहले बैत को बुरा भला कहते हैं, वो जो है ना किनारे पर ठहर कर मंजिल को तक रहे हैं लेकिन मंजिल नहीं मिल रही है। और एक वो चीज़ भी है, एक वो जमात भी है, एक अकलमंद आया उस कश्ती पर भी सवार हुआ, सितारों पर भी जो है ना देख लिया, मंजिल मकसूद तक पहुँच गया, वो अहले सुन्नत है। यहाँ तीन तरीके हैं, तीन फिरके आपके मालूम हो गए। एक तो राफिजी शिया जिन्होंने अहले बैत की मोहब्बत में सहाबा को छोड़ दिया, एक खावारिज जो अहले बैत सहाबा की मोहब्बत में अहले बैत को छोड़ दिया, एक अहले सुन्नत वल जमात जो सहाबा और अहले बैत को दोनों को थाम कर क्या किया है, वो आगे बढ़ गया। लेकिन यहाँ एक तीसरा भी निकलता है, अगर आप गौर करेंगे तो मुख्तार सखफी जैसे भी निकलते हैं आपको। मुख्तार सखफी की बात आई तो थोड़ा वजाहत कर दूं आपको बात, ताकि समझ में आ जाए। एक और एक भी निकल गया मुख्तार सखफी के हवाले से। मुख्तार सखफी क्या था? असल में बदअकीदा था वो, बाद में आखिर में उसने नबुवत का दावा किया था, लेकिन अपने एक तहरीक बनाने के लिए, लोगों को जमा करने के लिए, इमाम हुसैन की शहादत के बाद कूफा के लोगों में बड़ा गम गुस्सा था और खातिरी ने इमाम हुसैन के ताल्लुक से इंतकाम का जज्बा उनके अंदर था, तो उसने उस जज्बे का फायदा उठाते हुए लोगों की हमदर्दी हासिल करने, अपनी जमात को बढ़ाने के लिए जो है ना वो क्या किया, एक तहरीक में शामिल हो गया, जो तहरीक खातिला ने इमाम हुसैन का इंतकाम लेने के हवाले से बनाई गई थी। और उसने शहीद जो ना हाजिरी ने करबला में से इमाम ज़ैनुल आबिदीन जो का माखिया करबला के वक्त मौजूद थे लेकिन बीमार थे, उनसे कहा कि आप हमारी तहरीक की सरपरस्ती कीजिए, तो जो है ना इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने उस तहरीक की सरपरस्ती नहीं की। तो फिर वो गया अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सौतेले भाई जो है ना मोहम्मद बिन हनफिया, सौतेले फर्जंद मोहम्मद बिन हनफिया के पास गया, तो दूसरी जोजा से इमाम हुसैन के सौतेले भाई समझिए आप, तो दूसरी जोजा से जो थे तो उनके पास गया, उनसे कहा कि आप मेरी सरपरस्ती कबूल कीजिए हमारी तंजीम की। तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने मोहम्मद बिन हनफिया से कहा इसकी सरपरस्ती मत कीजिए, क्योंकि इसकी ज़ुबान अलग है दिल अलग है, ये जुबान से अहले बैत का इंतकाम लेने की बात कर रहा है लेकिन इसका दिल उसके बिल्कुल मुखालिफ है, आप इसकी सरपरस्ती मत कीजिए। तो मोहम्मद बिन हनफिया ने इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला से मशवरा किया कि जो है ना इसकी मैं सरपरस्ती कबूल करूँ या ना करूँ। तो इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला को उसके मकासिद का इल्म नहीं था, उसके अकायद के बारे में उतने वाज़ह तौर पर उसके अकायद नहीं हुए थे, तो उसकी वजह से इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला ने एक मसलिहत के पेश नज़र कहा कि आप सरपरस्ती कबूल कर लीजिए। तो मोहम्मद बिन हनफिया जो अली रजी अल्लाह तआला के साहिबजादे थे, उन्होंने उसकी सरपरस्ती कबूल की। उस वक्त अब्दुल्ला बिन जुबैर ने मक्के में खिलाफत की आवाज़ उठाई थी, यजीद की बैत को मक्के वालों ने तोड़ दिया था और अब्दुल्ला बिन जुबैर रजी अल्लाह तआला के हाथ पर उन्होंने बैत कर ली थी। तो वो अब्दुल्ला बिन जुबैर के साथ भी कुछ दिन रहा लेकिन वहाँ उसकी दाल गलने ना पाई और जो है ना वहाँ वो अपने अकायद को फैला नहीं सका, तो आहिस्ता वो तंजीम में शामिल होकर मोहम्मद बिन हनफिया की सरपरस्ती हासिल कर ली। उसके बाद कहा कि मैं कूफा जाना चाहता हूँ।
कूफा जाना चाहता हूँ। मोहम्मद बिन हनफिया की इजाज़त लेकर कूफा गया और कूफा जाकर उसने वहाँ पर यह ऐलान किया कि मैं खातिरीन इमाम हुसैन का इंतकाम लेना चाहता हूँ। तो लोगों के दिलों में जो है ना खातिरों के ताल्लुक से गुस्सा और गज़ब था। एक दो साल हुआ था, एक साल भी नहीं हुआ था वाकई जो है ना करबला का वाकया होकर, तो लोग जो है ना उस जज्बे में साथ देने लगे उसकी। एक कसीर जमात जमा हो गई, उसका एक कसीर लश्कर जमा हो गया। तो वो अब्दुल्ला बिन मुतिये जो कूफे का गवर्नर था उसको माजूल करके वो कूफे पर कब्जा कर लिया और अपनी गुमराहियों की दावत देने लगा। आखिर में काफिर होकर मर गया, जिसके ताल्लुक से दावा नबूवत करके जो है ना इस दुनिया से चला गया, जिसके ताल्लुक से सरकार ने फरमाया, इमाम जलालुद्दीन सियूती रहमतुल्लाहि तआला ने तारीखुल खुलफा में सरकार की इस हदीस को बयान फरमाया है कि इन्ना फी सकीफिन कद्दाबन व मुबीरन, के सकीफ ने कबीले बनू सकीफ में एक झूठा पैदा होगा, झूठा नबूवत का दावेदार होगा और एक दूसरा उम्मत को हलाक करने वाला पैदा होगा। तो झूठा नबूवत का दावेदार कौन है? इमाम नववी रहमतुल्लाहि तआला ने मुस्लिम शरीफ में बयान फरमाते हैं कि वो मुख्तार सकफी है। और जो उम्मत को हलाक करने वाला जो था वो कौन है? वो हज्जाज बिन यूसुफ है, जिसने तकरीबन 100,000 बेगुनाह मुसलमानों को खत्म कर दिया था, जिसको जालिमुल उम्मा कहा जाता है। तो बतलाना ये चाह रहा हूं, तो एक तो राफिजी हो गए, एक तो खारिजी हो गए, और एक तीसरा ये है कि अहले बैत की मोहब्बत की तो बात करता है लेकिन तालीमात गुमराही और इलहाद की देता है, वो मुख्तार सकफी का रास्ते वाला है। टाइटल और उनवान अहले बैत का है, मोहब्बत का है, वो है, ये है, सब ठीक है, मगर दीप में तालीमात जो उसकी देता है उसके हवाले से, टाइटल एक है, किताब एक है, टाइटल एक है, किताब एक है, तालीमात पूरे इलाहादी तालीमात है, मुलहिदाना तालीमात है और खिलाफ शरीयत तालीमात है और सरकार के इरशादात के खिलाफ है। तो लिहाजा ये जो अहले शिया जो राफिजी हैं, जो अहले बैत की मोहब्बत में गुलू करते हैं, उन्होंने उस मुख्तार सकफी के दावे नबूवत को नहीं देखा, उसने सरकार को आखिरी रसूल माना, ये आखिरी रसूल ना माना ये नहीं देखा उन्होंने, मगर क्या किया, खातिला ने इमाम हुसैन का इंतकाम लिया, इस हवाले से उसको अपना हीरो मानते हैं। और बगदाद को जब गए तो वो जो मैंने बताया तीसरा जो मुख्तार सकफी के रास्ते पर चलने वाले, वैसे लोग बगदाद में जब गए तो गौसे पाक की जियारत भी की, इमाम हुसैन की भी जियारत की, फिर इमाम हुसैन के दुश्मन मुख्तार सकफी की भी जियारत करके फातिहा खानी की। ये वाकिया नहीं है, हकीकत है। तो अजीजान मोहतरम, तो ये अहले बैत के बारे में तफरीके का शिकार उस वक्त हो गए जबकि हकीकत में अहले बैत को पूरे तौर पर ना थाम सके। अहले बैत को पूरे तौर पर थामते होते, सही माना में थामते होते, तो वो तफरीके का शिकार नहीं होते। ये कसूर ना अहले बैत का है ना सहाबा का है, बल्कि कसूर हमारा है कि हमने सही तौर पर नहीं थामा, हमने सही तौर पर नहीं थामा। डॉक्टर एक दवा देता है, उसका तोड़ भी देता है, आप एक खा रही हैं एक नहीं खा, तो नुकसान हुआ तो आप जिम्मेदार हैं उसके, आप जिम्मेदार है। तो अजीजाने मोहतरम, तो ये अहले बैत वो हैं जिनको थामना, जिनकी इत्तेबा इंसान को जो है ना अल्लाह की रस्सी को थामना है, जो अल्लाह की रस्सी को थाम लेता है वो बारगाह खुदाबंदी तक पहुंच जाता है और दुनिया व आखिरत में वो सुरखरू होता है। तो मतलब ये हुआ कि अहले बैत मियार हक है, उनकी इत्तेबा गुमराही से बचाती है, उनकी इत्तेबा हिदायत के रास्ते पर गामजन करती है और वो हिदायत के रास्ते पर चलकर बंदा खुदा की बारगाह तक पहुंच जाता है, खुदा का कुर्ब हासिल करता है और विलायत नसीब होती है। और एक बात लिख कर रख लीजिए, दुनिया में आज तक जितने भी औलिया आए वो अहले सुन्नत में से आए, कभी राफिजियों में से कोई वली नहीं आया, कोई खारिजियों में से कोई वली नहीं आया, और ना मुख्तार सकफी के रास्ते पर चलकर आप जो है ना वली बन सकते हैं, खाली वली के वली पे वली का बहरूपिया बन सकते हैं लेकिन वली नहीं बन सकते। ये तीनों के रास्ते पर चलकर आप कभी भी वली नहीं बन सकते, लिख लीजिए, और ना औलिया ने कभी जो औलिया में से कोई इस रास्ते पर चलकर वली बना है। औलिया जितने भी आए हैं वो अहले सुन्नत में से आए हैं। तो अहले सुन्नत में से औलिया का आना ये इस बात की अलामत है कि अहले सुन्नत का रास्ता विलायत खुरबत तक, अल्लाह की खुरबत तक पहुंचाता है, क्योंकि वली कहते हैं कि अल्लाह के करीब रहने वाला। तो वली जो है ना, वली अल्लाह का कुर्ब उसी को मिलता है, उसी को मिलता है जिसकी कोशिश अल्लाह के पास मकबूल हो, जिसकी कोशिश कामयाब हो, जिसकी कोशिश कामयाब हो उसी को विलायत मिलती है, और जिसकी कोशिश कामयाब हो अल्लाह की बारगाह में उसी को अल्लाह रब्बुल इज्जत सिरात मुस्तकीम के मील का पत्थर करार देता है,
उसी के रास्ते को अल्लाह रब्बुल इज्जत सिरात मुस्तकीम का रास्ता करार देता है। वो औलिया इकराम जिनके रास्ते को कुरान में अल्लाह ने सिरात मुस्तकीम कहा और जो अल्लाह के मुखर्रब बंदे बन गए, इस बात की अलामत है कि उनकी कोशिशें मकबूल है, उनका अकीदा मकबूल है, उनका अमल मकबूल है। और वो औलिया तारीख उठाकर देखिए पूरे अहले सुन्नत वल जमात में आए। कभी कोई वली आप साबित कर दीजिए, आपको अहले सुन्नत के अलावा नहीं मिलेगा। गौसे पाक ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, गौसे पाक रजी अल्लाह तआला अन्हु, बंदा नवाज रहमतुल्लाह अलैह, जितने भी औलिया गुजरे। तो लिहाजा औलिया का रास्ता अहले सुन्नत जमात का रास्ता है। और दूसरी बात मैं आपको बताता चलूं, हर फिरके का बानी है, खवारिज का भी बानी है, जो मैंने कहा खवारिज का भी बानी है और रवाफिज का भी बानी है, हर फिरके का बानी है, लेकिन अहले सुन्नत का कोई बानी नहीं है, वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हर बानी के बारे में इख्तलाफ जरूर है, रवाफिज के बानी को जो है ना खवारिज नहीं मानते, खवारिज के बानी को रवाफिज नहीं मानते, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह से कोई इख्तलाफ नहीं कर सकता, अपने भी मानते हैं भटके हुए भी मानते हैं। तो हमारा बानी वो है जिस पर दुनिया का इत्तेफाक है, गुमराह भी मानते हैं और हिदायत याफ्ता भी मानते हैं। तो अलगर्ज अजीजान मोहतरम, बतलाना यह मकसूद है कि अहले बैत को जब थामने का मतलब यह है कि उनकी तालीमात को, उनके अकीदे को, उनके मिजाज को, उनकी तरबियत को, उनकी तमाम बातों को थामना, को जो है ना आधे थामे आधे जो है ना नहीं थामे, तो फिर वो क्या होता है आपको मुश्किल में डाल देता है, मसला मुश्किल में जो ना डाल देता है। एक वाकया मैं आमतौर पर जिक्र करता रहता हूँ, आपके सामने भी जिक्र कर दूँ। एक बच्चा एक आदमी क्या करा मालूम है, आप लोग सुने होंगे मैं समझते हैं वाकया। एक आदमी ने जो है ना एक किताब में देखा कि प्लेन चलाने का तरीका, तो प्लेन चलाने का तरीका किताब देखा। अब उसको जो है ना सूजी, अब जैसा परसों पाकिस्तान में टाइटैनिक का जहाज़ देखने जा चले गए, नहीं समझे, जाने का वक्त आया तो कुछ भी कुछ सूझती, समझे। पैसे अगर जो है ना अल्लाह दिया है तो अच्छे कामों में खर्च करो, उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला को अपना जो है ना आइडियल बनाओ, अच्छे कामों में खर्च करो, अच्छे उसमें खर्च करो। सोने के बैतुलखला बना रहे हैं, सोने के ट्यूटियाँ बना रहे हैं, जो है ना महल्लात बना रहे हैं, ज़रूरत से ज़्यादा सोने की कारें खरीदी, वो कार भी वो है। वो तो अल्लाह जब पैसे, इसी वजह से हदीस में कहा गया है कि बेहतरीन मालदार, काबिल रश्क मालदार वो है जिसे अल्लाह दौलत देने के साथ साथ उसके राह में खर्च करने की तौफीक भी दे। तो बहरहाल मैं किधर चले गया, अगर आप माफ़ करना, थोड़ा इधर उधर जाते रहती गाड़ी। तो बहरहाल तो मैं मिसाल देने के लिए, समझाने के लिए, तो आपको मालूम है ये वाकया, आप लोग जो है ना मेरे से ज़्यादा जो है तजुर्बा दुनिया देखते हैं, हम जो है ना ये मौलवीगिरी के लाइन के हैं हम लोग, आप लोग दुनिया देखने वाले। तो बहरहाल वो करोड़पति पाकिस्तान का बाप बेटा गए वो जो है ना वो टाइटैनिक का जहाज़ देखने के लिए, उसका मलबा देखने के लिए। सरकार की ज़्यारत को जाता तो भी सेहतमंदी होती है, समझे, सरकार की ज़्यारत को जाता तो भी ईमान ताज़ा हो जाता था, हरम शरीफ को जाता तो भी क्या है ईमान ताज़ा हो जाता था, वही पैसे रख के वहाँ ज़िंदगी गुजारता तो भी जो है ना कामयाब हो जाता था। गया वो मरे हुए को देखने, ना वो कोई मुसलमान था ना कोई वो था, वो तकब्बुर करके मर गए हो। तो बहरहाल उनकी तारीख आपको मालूम है वो भी। तो बहरहाल गया पानी के दबाव, एक मुकाम पर जाने के बाद जहाज़ फट गया, सब फट गया, चिनिया हो गए, ख़त्म हो गया। तो बहरहाल वो वही उस तरह का ये भी था इन भी। तो देखा आज सुधरी, अब जहाज़ चलाना बोल के देखा, तो जहाज़ चलाना बोल के देखा तो क्या करा, अब वो किताब मिल गई, जहाज़ जो है ना प्लेन कैसा चलाते, वो किताब देख लिया, देख के किताब लेके प्लेन में बैठ गया। बैठ के पहले स्टार्ट बटन दबा दिया, दबाते जो है ना प्लेन स्टार्ट हो गया, चलो थोड़ा खुश हो गया। उसके बाद जो भी उसका गियर उड़ जो भी होता चलने का वो डाला, उसके बाद फिर जो है ना ऊपर उड़ने का वो जो भी है सिस्टम वो फॉलो करते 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 अच्छी तरह ऊपर जो है ना चला गया। ऊपर चले जाने के बाद ऊपर गया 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 जाने के बाद क्या हुआ, जब ऊपर से अब उतरने का मामला हो गया तो वो आखिरी में पेज पे क्या लिखा हुआ था, उतारना रहे तो दूसरी किताब में देखो, बोले उतारना रहा तो दूसरी किताब में देखो। तो लिहाजा जाने से पहले कम से कम पूरी किताब तो देख लेना था, पूरा एंड तक पढ़ लेना था, देख लेना था कि उतरने का तरीका भी है नहीं है, खाली उड़ने का तरीका देख लिया, उतरने का नहीं देखा। तो इसी तरह ये आधी इत्तेबा या हाफ नॉलेज बहुत खतरनाक रहती। तो अहले बैत की कामिल इत्तेबा अहले सुन्नत करते हैं, कामिल इत्तेबा करते हैं, चढ़ने का उड़ाने का भी देखते हैं, उतारने का भी देखते हैं।
जो ये खवारिज है ये रवाफिज है वो काबिल इत्तबा नहीं किए, आधा उड़ाना उड़ाना कोई उड़ाना सीख गया मगर उतारना भूल गया। तो अजीज़ान मोहतरम, तो बताना मकसूद ये है कि अहले बैत को थामने का मकसद ये है कि कामिल तौर पर अहले बैत की तालीमात को, उनके अकीदे को, उनके इरशादात को कामिल तौर पर छानो। और कभी भी अहले बैत ने सहाबा के साथ दुश्मनी का दावा जो है ना कि तालीम नहीं दी, अहले बैत ने सहाबा की भी ताज़ीम तालीम की दी, सहाबा ने भी अहले बैत की मोहब्बत का जो है ना मोहब्बत अहले बैत की मोहब्बत की ताज़ीम की, और जो है ना अहले बैत ने भी सहाबा की मोहब्बत और ताज़ीम की मोहब्बत और जो है ना ताज़ीम की। तो अजीज़ान मोहतरम बताना ये मकसूद है कि वअतसिमु बिहब्लिल्लाह जमीआ, अहले बैत को थामो, अहले बैत मेयार हक है, उनका रास्ता हिदायत का रास्ता है। सरकार जमानत दे रहे हैं कि लन तज़िल्लू, तुम हरगिज़ गुमराह नहीं होगे अगर इनको थामोगे तो, अगर इनको थामोगे तो। तो लिहाजा अजीज़ार मोहतरम ये है अहले बैत की फजीलत कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको हक़ का मेयार बनाया, मुस्तफ़ा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मज़हर और नमूना बनाया, उनकी इत्तबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा है, उनसे मोहब्बत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत है, और उनसे अदावत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अदावत है, उनके साथ हुस्न सुलूक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हुस्न सुलूक के मुतरादिफ़ है। बल्कि सरकार की दुआ है मन अहब्बा अल्लाहुम्मा हादा इब्नाया अल्लाहुम्मा इन्नी उहिब्बुहुमा फअहिब्बुहुमा जो है ना वह अहिब्बा मन अहब्बुहुमा औ कमा क़ाला अलैहिस्सलाम। सरकार की दुआ है कि अल्लाह जो हसनैन करीमैन से तू भी मोहब्बत कर, तू भी मोहब्बत कर, जो इनसे मोहब्बत करता है उसको भी अपना महबूब बना ले। तो उनकी हकीकत हकीकी मोहब्बत यह है कि उनको कामिल तौर पर उनकी इत्तबा करना, ऐसा नहीं कि आधा है आधा नहीं, आधा है आधा नहीं। तो कभी भी अहले बैत ने यह नहीं कहा, कभी भी यह तालीम नहीं दी कि अपनी मोहब्बत में गुलू करके जो है ना अब सहाबा को बुरा भला कहा जाए, सहाबा को बुरा भला। अगर सहाबा को बुरा भला कहना मकसूद होता, सहाबा से इख्तिलाफ होता, तो सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने से पहले तीन सहाबा का कभी भी जो है ना की खिलाफत को नहीं अपनाते थे। और आपको मैं बताता चलो कि सैयदना अली के मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का पूरा दौरे खिलाफत देखिए, आपने पूरा ये पूरी कोशिश की कि आपका दौरे खिलाफत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के तर्ज पर हो। आप उठा के देखिए, पढ़िए उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौरे खिलाफत भी देखिए, सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौरे खिलाफत भी देखिए। अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूरा दौरे खिलाफत वैसे ही जो है ना चलाने की कोशिश की जैसे उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु चलाया। और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खुलफाए सलासा जब कभी कोई मशवरे की बात आती तो सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मशवरा लेते। तो ये हज़रात बेनफ्स लोग थे, ये तफरीका तो हमने बना लिया है, हम नाकिसुल अखले हैं हमने बना लिया, वरना ये तो एक दूसरे का एहतराम करने वाले थे, एक दूसरे की इत्तबा करने वाले थे, एक दूसरे को मानने वाले थे। एक वाकया मैं आपको बताता चलो, उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु का दौरे खिलाफत है, दौरे खिलाफत है, बहुत सा माल गनीमत आया हुआ है। तो आपके बेटे अब्दुल्लाह इब्ने उमर जाकर वालिद साहब के जो जिस हुजरे में आप बैठे हुए थे, जहाँ पर आप बैठे हुए थे वहाँ जाकर खड़े हुए हैं और मुतालबा कर रहे हैं मुझे भी कुछ हिस्सा दीजिए, मुझे भी जो है ना कुछ हिस्सा दीजिए। तो उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जो है उनको टाला, उनको देने से जो है ना थोड़ा उनको टालते रहे। उसके बाद फौरन इमाम जो है ना हसन या हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कोई आए, आकर उन्होंने मुतालबा किया तो आपने फौरन दे दिया भी और बेटे से ज़्यादा दिया। तो उस पर बेटे ने कहा कि जो है ना बेटे ने कहा कि आपने उनको क्यों दिया, उनको एक तो आते ही उनको फौरन आपने रिस्पांस भी दिया और मुझसे ज़्यादा भी हिस्सा दिया, मैं तो बड़ा हूँ, मैं तो उनसे ज़्यादा हक रखता था। तो जो है ना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जो है ना फरमाया कि जो है बेटा वो जो आज हम जो मुसलमान हैं, आज हमें जो दीन मिला, आज हम जो कुछ भी हैं उनके नाना का सदक़ा और तोहफ़ा है, उनके नाना का सदका और तोहफ़ा है। आज हमारा जो भी मुकाम मर्तबा है, कुफ्र जलालत की तारीखियों में थे और जो है ना जहन्नम के करीब हो चुके थे, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा और हमें ये मुकाम दिया कि दुनिया के इमाम बन गए और ईमान का रोशन मीनारा बन गए। तो उनका मुकाबला कौन कर सकता है, उनका मुकाबला कौन कर सकता है। तो बेटे थे इमाम हसन या हुसैन रज़ी अल्लाह तआला बेटे थे, जाकर वालिद गिरामी से पूरा वाकया सुनाया, पूरा वाकया सुनाया। सुनाने के बाद अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा
कि मैंने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हुए सुना है कि उमरु सिराजु अहलिल जन्ना, उमर जो है जन्नती लोगों के चराग है। ये अली रजी अल्लाह तआला ने फरमाया, अली रजी अल्लाह तआला ने फरमाना था, फिर ये बात उमर रजी अल्लाह तआला तक पहुंची, उमर रजी अल्लाह तआला तक पहुंची। तो उमर रजी अल्लाह तआला अली रजी अल्लाह तआला के पास एक जमात के साथ तशरीफ लाए, लाकर कहा कि ए अली क्या तुमने ये बात कही है? तो अली रजी अल्लाह तआला ने कहा हाँ मैंने कही है कि सरकार ने फरमाया कि उमर अहले जन्नत के चराग हैं, मैंने ये बात कही है। तो सरकार उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने कहा कि देखो ये काम मुझे तहरीरन लिख के दे सकते हो? तो उन्होंने कहा हाँ लिख के दे सकता हो। तो अली रजी अल्लाह तआला ने तहरीरन लिखी तो वो तहरीर की हिफाजत की और इंतकाल के वक्त वसीयत की कि मेरे खबर में ये तहरीर रख देना। ये ताजीम थी, ये सहाबा का अहले बैत के साथ मामला और अहले बैत का सहाबा के साथ मामला, ये मिजाज है अहले सुन्नत वल जमात। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि सिलतु खराबती रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरु मिन सिलति खराबती, कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्तेदारों के साथ हुस्न सुलूक करना मेरे नजदीक अपने रिश्तेदारों के साथ हुस्न सुलूक करने से ज्यादा अजीज है। क्योंकि आदमी के जो रिश्तेदार होते हैं उनका उससे जिस्मानी ताल्लुक होता है, उनसे जिस्मानी जो है ना ताल्लुक होता है, चुने जो है ना कि कोई बाप है, कोई बेटा है, कोई चाचा है, कोई ताया है, कोई मामू है, कोई खाला है, ये जिस्मानी रिश्ते हैं, रिश्तेदार है। तो आदमी का रिश्ते जो है ना किसी जो रिश्तेदारों से जो ताल्लुक होता है वो जिस्मानी ताल्लुक है, लेकिन नबी का उम्मत से ताल्लुक रूहानी करीब है। तो दीगर रिश्तेदारों का ताल्लुक जिस्म से है लेकिन नबी का ताल्लुक इंसान से, जान से ज्यादा है। अन नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु, कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनीन की जानों से ज्यादा उनके करीब भी हैं, उनके मुस्तहक भी हैं, उनके मुस्तहक भी हैं। लिहाजा ये बुजुर्ग तो उनके साथ हुस्न सुलूक करना, उनके साथ सिले रहमी करना, मुझे अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि मुझे अपने रिश्तेदारों के साथ हुस्न सुलूक करने से ज्यादा है। और अहले बैत की खसूसियात में से ये बात बतलाई गई है, अहले बैत की खसूसियात में से ये बात बतलाई गई है कि जो भी अहले बैत के साथ या सादात किराम के साथ हुस्ने सुलूक करता है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कल मैं क़ियामत के दिन उसकी शफाअत करूँगा, मैं कल क़ियामत के दिन उसके साथ जो है ना उसकी शफाअत करूँगा, उसकी शफाअत करूंगा। तो जहादा जो अहले बैत के साथ हुस्ने सुलूक करना, क़ियामत के दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शफाअत के मुस्तहिक होने के है। यजीद कम से कम इस पर गौर कर लेता तो काफ़ी था, लेकिन उस बदबख्त ने जो है ना नवासे रसूल की निस्बत का भी लिहाज नहीं रखा, कम से कम उनकी निस्बत ने तो अपना फ़ायदा देख लेता तो भी कामयाब हो जाता था, कम से कम थोड़ा सा खौफ खाता, डरता और जो है ना एहतियात करता तो भी जो है ना बच जाया करता था। कैसे मैं आपको बतलाता चलूँ, कैसे मैं आपको बतलाता चलूँ। आपको मालूम है कि नजरान एक मुकाम का नाम है, नजरान एक मुकाम का नाम है, वहाँ के कुछ ईसाई आए, किसके पास? रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ईसाई आए। उनका अकीदा था कि ईसा अलैहिस्सलाम बग़ैर वालिद के पैदा हुए हैं, ईसा अलैहिस्सलाम बग़ैर वालिद के पैदा हुए हैं। तो दुनिया का कानून है, कानून फितरत है कि बग़ैर वालिद के बच्चा पैदा नहीं होता। तो लिहाजा वो लोगों का अकीदा ये था कि जो है ना ईसा अलैहिस्सलाम का वालिद अल्लाह है, ईसा अलैहिस्सलाम का वालिद क्या है? अल्लाह है। बाज़ काफिरों का भी एक अकीदा ये था कि अल्लाह ने जिन्नात की औरत से शादी की तो मलाइका और फरिश्ते पैदा हुए, ऐसे अकीदे मुख्तलिफ है अब जो है ना। तो बहरहाल वो अल्लाह उनका वो अल्लाह के बेटे होने के कायल थे। खुलासा गुफ्तगू यह है कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे होने के वो लोग कायल थे। इसी मामले में बात करने के लिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो तशरीफ़ लाए, लाकर उन्होंने कहा कि आप कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में आपका क्या ख्याल है? तो सरकार ने फरमाया हुआ अब्दुल्लाह व रसूल, वो अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। अल्लाह ने बज़रिया जिब्राइल कुछ कलिमात बीबी मरियम के गिरेबान में फूके थे जिससे वो हमल करार पाया और वो पैदा हो गए। तो उन्होंने वही बात कही, क्या बगैर बाप के भी कोई लड़का पैदा होता है? बगैर बाप के भी कोई लड़का पैदा होता है? ईसा अलैहिस्सलाम बगैर बाप के पैदा हुए हैं, तो फिर जो है ना वो अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है बगैर बाप के पैदा हुए हैं, तो फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत सीधा सीधा उनका बाप है। तो बार बार इसरार करने लगे। तो सरकार ने फरमाया ठीक है, बगैर बाप के पैदा होना खुदा का बेटा होने की अलामत है, तो आदम को ना बाप थी ना माँ था, फिर आदम को क्या कहोगे?
आदम अलैहिस्सलाम को ना माँ थी ना बाप थी, बगैर माँ बाप के वो पैदा हुए, तो फिर उनके बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है। तो बहरहाल बार बार वो इसरार करने लगे, तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आयत नाजिल हुई, अल्लाह ने फरमाया फमन हाज्जक फीही मिन बादी मा जाअक मिनल इल्म फकुल तआलौ नदउ अबनाअना व अबनाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम थुम्मा नबतहिल फनजअल लअनतल्लाहि अलल काज़िबीन। कि देखो वो लोग नहीं मान रहे हैं, तो उनसे कहो कि जो लोग आपसे हुज्जत कर रहे हैं उनसे कहो कि तुम अपने फमन हाज्जक मिन बादी मा फकुल तआलौ नदउ अबनाअना व अबनाअकुम, आओ हम तुम्हारे, तुम अपने बेटों को बुलाओ हम अपनी बेटियों को बुलाओ, अपने बेटों को बुलाएंगे, तुम अपनी औरतों को बुलाओ हम अपनी औरतों को बुलाएंगे, दोनों मिलकर खुदा की बारगाह में जो है ना जो हक जो है ना जो गलत है उसकी लानत की बददुआ करेंगे, इसको शरीयत में मुबाहला कहते हैं। तो बहरहाल वो करेंगे, तो लिहाजा अजीज़ान मोहतरम ये दावत सरकार ने ये कुरान की आयत उनके सामने पेश की, तो वो ईसाइयों ने कहा हम अपने बड़े पादरी से मशवरा करके बोलेंगे, बड़े पादरी से मशवरा करके बोलेंगे। तो बड़े पादरी ने के पास जब गए मशवरा करें, तो उन्होंने कहा कि देखो तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल नहीं मानते, मगर तुम्हें भी मालूम है कि वो रसूल है, वो रसूल है, अगर उनसे अगर बद्दुआ कराओगे तो तुम खैरियत से नहीं रहोगे। तो लिहाजा क्योंकि कुरान में है अल्लदीना आतैनाहुमुल किताब यारिफूनहू कमा यारिफूना अबनाअहुम, जो अहले किताब थे जो यहूद व नसारा थे वो सरकार को ऐसे पहचानते थे जैसे अपनी औलाद को पहचानते थे, जिस तरह औलाद को पहचानने में आदमी गलती नहीं करता वो अपनी सरकार को भी उस तरह पहचानते थे। तो सरकार के यकीन था कि सरकार हैं, लेकिन तौफीक अलग बात है, तौफीक अलग बात है, जब तक तौफीक ना हो इल्म भी फ़ायदा नहीं देता, कोई चीज़ फ़ायदा नहीं देती। इल्म ज़रूर, इल्म हर आलिम दीन तौफीक याफ्ता हो वह ज़रूरी नहीं है, वरना दुनिया के हर गुमराह फिरके में उलमा मौजूद हैं। तो बहरहाल अजीज़ान मोहतरम खुलासा गुफ्तगू ये है कि उसके बाद ये लोग वो इरादे से बाज आ गए, मुबाहला करने के इरादे से बाज आ गए। उसके बाद वो पादरी को लेकर सरकार से मुआहदा करने के लिए, कॉम्प्रोमाइज करने के लिए गए। तो सरकार तशरीफ़ ला रहे हैं, एक सीधे हाथ में जो है ना गोद में इमाम हुसैन को उठाए हुए हैं और एक हाथ की उंगली इमाम हसन पकड़े हुए हैं, फ़ातिमा और अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम साथ हैं। तो उसके बाद सरकार ने उनसे कह रहे हैं सरकार मैं जब दुआ करूँ तो तुम आमीन कहना, जब दुआ करूँ तो मैं जो है ना आमीन कहना, जब मैं दुआ करूँ तो आमीन कहना। तो जब वो पादरी अगरचे के मोमिन नहीं था, काफिर था, क्योंकि वो खुदा का बेटा ईसा अलैहि सलाम को मानने वाला कभी जो है ना मोमिन तो नहीं हो सकता, काफिर था, लेकिन तजुर्बे की निगाहों से उसने देखा, ईमान के नूर से नहीं तजुर्बे की निगाहों से उसने देखा, देख कर कहा इन्नी लारा वजूहन लौ सअलुल्लाह अन युज़ीला जबलन अम मकानिहि लअज़ालहु, कि मैं देख रहा हूँ कि ये ऐसे मुबारक चेहरे हैं, अगर ये अल्लाह सी बारगाह में दुआ करे कि अल्लाह इस पहाड़ को अपने मुकाम से हटा दे तो अल्लाह हटा देगा। वहां तजुर्बे की निगाहों ने से देखा, पहचान लिया, और जो है ना सरकार ने फरमाया, कब्र में सो गया। उसके बाद सरकार ने फरमाया कि अगर ये लोग मुबाहला करते तो रूए जमीन पर कोई ईसाई बाकी नहीं रहता था, और अजाब इनके इतना करीब आ गया था कि इनके नजरान का जो इलाका है उस पर अल्लाह अगर ये मुबाहला कर लेते, हम बद्दुआ कर लेते, तो फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत आग नाजिल फरमाता, वहां के इंसान तो ईसाई तो दूर की बात, चरिंदो परिंद भी जलकर राख हो जाते। तो देखिए अजीजान मोहतरम, एक वो है काफिर था लेकिन तजुर्बे की निगाहों से जहां दीदा था, जहां दीदा था, ईमान के नूर से नहीं पहचाना, तजुर्बे के नूर से पहचाना, तो अजाब इलाही से बच गया। इसके पास ईमान भी था लेकिन जो है ना पहचान ना सका वो चेहरे को, और जो है ना हलक पर खंजर चलाकर बर्बाद हो गया। और एक ईसाई जो था इमाम हुसैन के सर को लिया, हजारों रुपए दे दिए फौजियों को, यजीदी फौजी जब वाकिया करबला के बाद दिमश को ले जा रहे थे, सरे हुसैन को ले जा रहे थे, तो रास्ते में जो है ना एक गिरजाघर के पास ठहरे, तो उस एक वहां से एक पादरी निकला, उसने जो है ना उन लोगों से कहा जो फौजी थे साथ में, उन सरों के साथ जो फौजी थे उनसे कहा कि देखो मैं तुम्हें इतने 1000 दिरहम बहरहाल जो भी है दूंगा मैं, और जो है ना तुम मुझे एक रात के लिए जो है ना शहीद करबला का सर मुझे दे दो। तो लिहाजा वो दुनिया परस्त थे, इब्न दुनिया थे, उन्होंने वो जो है ना ले लिया, भाई रकम ले ली, और जो है ना वो सर को जो है ना दे दिया, वो अपने उनके सर को इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला के सर के दाढ़ी मुबारक को साफ़ किया, चेहरे मुबारक को गुबार आलूद था वो साफ किया, और सरे मुबारक को साफ़ किया, अपने पास जितनी भी खुशबू थी वो लगाया, और लगाकर एक ऊंचे मुकाम पर रहकर बाअदब होकर खड़ा रहा। रात में क्या देखता है कि अनवार की बरसात चेहरे पर हो रही है, सरे मुबारक पर अनवार की बरसात हो रही है।
अनवार की बरसात हो रही है, और देखा उसकी निगाहों ने वो नूर को, देखा वो नूर दिल में उतर गया और हिदायत तौफीक होगी, कलिमे शहादत पढ़ के ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़कर जो है ना वो मुसलमान हो गया। अब जो है वो काफिला सर को लेकर आगे बढ़ा, जब माल बांटने के लिए जो है ना वो खोले तो वो ठीकरियां बन चुका था, और एक तरफ लिखा हुआ था वला तहसबनल्लाह गाफिलन अम्मा यअमलुज जालिमून, अल्लाह को जालिमों की अफल से गाफिल मत समझना, दूसरे मुकाम पर था कि अनखरीब जालिम अपना अंजाम देख लेंगे। लिहाजा अजीजान मोहतरम, दौलत की खातिर उन्होंने सर दिया था, लेकिन किसी को ईमान की दौलत मिली, किसी को दुनिया की दौलत भी ना मिली। जिन्होंने एहतराम और ताजीम से देखा सरे मुबारक को, ईमान की दौलत नसीब हुई। जो दुनिया की हवस की खातिर इमाम हुसैन के साथ बेअदबी की, सर का सौदा किया, उनको दौलत भी नहीं मिली, दुनिया भी नहीं मिली, आखिरत भी नहीं मिली। और रिवायतों में यहां भी आता है कि जो है ना उस गिरजाघर पर एक खलम गैब से नमूदार हुआ और उसने ये इबारत लिखी, अतरजू उम्मतुन कतलत हुसैना शफाअत जद्दिही यौमल हिसाबी, क्या वो कौम जिसने नबी के नवासे को कत्ल किया है जुल्मन, वो सरकार की शफाअत की उम्मीद कैसे रखेगी क़यामत के दिन? किस मुंह से जाएगा सरकार की बारगाह में कि या रसूल अल्लाह मेरी बख्शिश की सिफारिश कीजिए? क्या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसके देखने से क्या सरकार को जो है ना वो खुशी नसीब होगी? अरे सीरत का वाकया है कि हाँ जो है ना हिंदा ने अब अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला को शहीद कर दिया, जो सरकार के रजाई भाई भी थे, चचा भी थे। तो हिंदा से सरकार ने फरमा, बाद में वो ईमान लाई जब मोमिन नहीं थी, सरकार ने फरमाया कि तुम मेरे सामने मत आना, तुम्हें देखकर हमजा का चेहरा याद आता है, हमजा का चेहरा याद आता है। तो अजीजा ने मोहतरम, दुनिया के मामले में अमीर हमजा को शहीद करने वाली औरत मुसलमान होकर भी सामने आती है तो सरकार को उसका चेहरा देखकर वो हमजा रजी अल्लाह तआला की शहादत याद आती है। तो कातिले हुसैन आश्रम में जब जाएगा तो उसके चेहरे को देखकर क्या सरकार को कतले हुसैन याद नहीं आएगा? कतले हुसैन याद नहीं आएगा? अरे वो तो ताज्जुब की बात है, वो तो कत्ल किया बर्बाद हो गया और हलाक बर्बाद हो गया, सरकार की बारगाह में मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहा। मगर अफसोस तो उन लोगों पर होता है जो आज भी उसको बेकसूर साबित करने की कोशिश कर रहे हैं, अफसोस उन लोगों पर होता है जो उसके आमाल को सही जो है ना जो उसके आमाल जो मातम का अमल है, जो अलम का अमल है, उसको सही बताने की कोशिश कर रहे हैं और मातम के तरीके को मुस्तफ़ा का तरीका बताने की कोशिश कर रहे हैं, अफसोस तो उन लोगों पर होता है। वो बर गया, हलाक बर्बाद हो गया, लेकिन बचाने वाले आज जो है ना उसके बचाने की फिक्र में है या उसके अमल को जो है ना सही बताने की फिक्र में है, खैर बरकत वाला बताने की फिक्र में है, फिर इनके बारे में आप क्या कहोगे? क्या ये भी सरकार के सामने मुंह दिखाने के काबिल रहेंगे? मेरे उस्ताद मोहतरम सईदी सईद शाह ताहिर रज़वी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के हवाले से एक वाकया सुनने में आया, हमारे तलबा, क्योंकि हम वो जमात में जाते थे लेकिन हमारी जमात में ये वाकया पेश नहीं आया, बल्कि दूसरे तलबा मौजूद थे उनके पास ये वाकया पेश आया। क्या पेश आया? एक ऐसे ही यजीद की हिमायत करने वाला हज़रत के पास आया, आकर यजीद को बेकसूर साबित करने की कोशिश करने लगा। यजीद को ये वाकया करबला से जो है ना उसके दामन को छुड़ाने की जो है ना कोशिश करने लगा। तो मेरे उस्ताद, बड़े लोगों की बात अलग ही रहती, याद रखिए हमारे जैसे जो बोलते हैं वो बहुत कुछ बोलते हैं मगर वो बात नहीं रहती, अल्लाह वालों की जो बात होती है वो इल्हामी कलिमात होते हैं, वो इल्हामी कलिमात होते हैं, बात मुख्तसर होती है लेकिन समाना का उसके अंदर समंदर होता है। तो मेरे उस्ताद मोहतरम सैयद शाह ताहिर रज़वी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, जिनकी विलायत में शक नहीं किया जा सकता, जिनकी विलायत में शक नहीं किया जा सकता, और हमारे नालायकी पर कम जो है ना कॉम्प्रोमाइज भी नहीं किया जा सकता, हमने उतने बड़े बुजुर्गों से भी जो है ना शर्फ तनबुज हासिल किया लेकिन सही तौर पर इस्तेफादा ना कर सके, जो शेखुल हदीस मोहम्मद ख्वाजा शरीफ साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह के भी पीरो मुर्शिद सैयद शाह ताहिर रज़वी रहमतुल्लाहि तआला ने, हमने आदतमंदी हमें शागिर्दी का शरफ हासिल है, वो जहाँ अल्लाह की ज़ात से कभी उम्मीद है कि कल शफात का जरिया भी बनेंगे। तो अजीज़ान मोहतरम हज़रत के पास जो है ना एक आदमी आया, यजीद को बार बार बेकसूर साबित करने की कोशिश करा, तो हज़रत ने एक ही बात कही, ठीक है आप कहते हैं यजीद बेकसूर है, चलो ठीक है हम अल्लाह से दुआ करें कि ऐ अल्लाह हमारा हश्र हुसैन के साथ फरमा, तुम्हारा हश्र यजीद के साथ फरमा। तो हम भी आज मेरे उस्ताद मोहतरम की ये बात नकल करते हुए मैं कहता हूं कि जो लोग यजीद की तायीद करते हैं, यजीद को बेहतर बताने की कोशिश करते हैं, यजीद को बेकसूर बताने की कोशिश करते हैं, अल्लाह उनका हश्र उसके साथ करे, हमारा हश्र गुलाम हुसैन की हैसियत से करे। तो अलगर अजीजान मोहतरम, तजुर्बे की निगाहों से देखा तो अजाब से बच गया, एहतराम की निगाहों से देखा तो ईमान से जो है ना मुनव्वर हो गया, ईमानदार होकर जो है ना दुनिया की
दुनिया के निगाहों से देखा तो नवासे रसूल की अजमत का भी पासो लिहाज नहीं रहा। दुनिया की हवस से, दुनिया की ऐनक से देखा तो ये दुनिया की मोहब्बत, ये ओहदे की मोहब्बत, ये दौलत की मोहब्बत बड़ी खतरनाक चीज़ है, क्योंकि वह शख्सियात के मुकाम को गिरा देती है। शख्सियात का मुकाम बाकी नहीं रहता और शख्सियात का एहतराम बाकी नहीं रहता, क्योंकि दुनिया में जब आ जाता है, दुनिया की दौलत और हिर्स इंसान के अंदर आती है तो सामने वाला कौन है क्या है वो चीज़ समझ में नहीं आती। दुनिया का पर्दा एक ऐसा पर्दा है जो इंसान के सामने अल्लाह और अहलुल्लाह से उसको दूर कर देता है। इसी वजह से कभी चुभी नहीं कहा गया हुब्बुद दुनिया रासु कुल्ली खतीअतिन, दुनिया की मोहब्बत हर बुराई की जड़ है। अब मैं जो आयत पेश किया वहां पर एक सवाल करते हुए मैं आपको आगे बढ़ता चलूं कि उस आयत में कहा गया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सरकार पर आयत नाजिल करके फरमाई कि आप बुलाइए उनको, उनसे कहिए जो आपसे बहस करने के लिए जो ईसाई आए हैं उनसे कहिए नदउ अबना अना व अबना अकुम, हम हमारी औलाद बेटों को बुलाएंगे, तुम तुम्हारे बेटों को बुलाओ। क्या अल्लाह को नहीं मालूम था कि सरकार के बेटे नहीं हैं? सरकार के दो ही साहिबजादे थे, एक कासिम और एक इब्राहिम रजी अल्लाह ताला अन्हुमा, जिसकी वजह से सरकार को अबुल कासिम या अबू इब्राहिम कहते हैं कुनियत। तो लिहाजा फिर अल्लाह ने कहा, क्यों कहा कि अबना आना व अबना आकुम, शीरखारी के आलम में ही, दूध पीते आलम में ही सरकार के जो है ना साहिबजादगान क्या हो गए थे, इस दुनिया से पर्दा फरमा गए थे। तो फिर सरकार से अल्लाह कह रहा है कि तुम अपने बेटों को बुलाओ, हम अपने बेटों को बुलाएंगे। तो सरकार के बेटे ही नहीं थे तो फिर अल्लाह ने बेटों को बुलाने की बात क्यों कही? तो आइए उसकी वजाहत में सरकार के इरशाद से करता चलो। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ने ये खसूसियत है अहले बैत की, ये खसूसियत है अहले बैत की कि जो है ना तमाम लोगों की औलाद उसकी वालिद से होती है और औलाद की नस्बत भी वालिद की तरफ होती है। हमारे पास बकरीद के मौके पर, वो मौके पर, कई भी मौके पर जो है ना लोग पूछते हैं कि बीवी है तो बीवी का शौहर का नाम लिखाना, वालिद का नाम लिखाना, जो आमतौर पर आपने भी देखा होगा कुर्बानी के मामले में, ऐसे मामलात में। तो जो है ना औलाद की नस्बत हमेशा बाप की तरफ होती है, बाप सैयद है तो औलाद सैयद है, बाप सैयद नहीं है तो औलाद सैयद नहीं है, माँ सैयद है लेकिन बाप सैयद नहीं है तो औलाद भी सैयद नहीं है, औलाद भी सैयद नहीं है। तो नस्बत हर आदमी की नस्ल बाप से चलती है और हर आदमी की नस्बत बाप की तरफ होती है, बाप की तरफ होती है। लेकिन अहले बैत की खसूसियत यह है कि उनकी नस्ल सरकार की नस्ल अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से चली और सरकार की औलाद की नस्बत सरकार की तरफ होती है। अली रजी अल्लाह औलाद तो अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की है, लेकिन खुदा कह रहा है कि ऐ मुस्तफा अपने बेटों को बुलाने का हवाला दीजिए, मैं अपने बेटों को बुलाएगा। वो कौन बेटे हैं? मुस्तफा फरमाते हैं हादा इब्नाया, ये दो मेरे बेटे हैं इमाम हसन और हुसैन। तो है तो बेटे अली के लेकिन निस्बत मुस्तफा जाने रहमत की तरफ है। सरकार ने फरमाया हर नबी की औलाद उनके सुल्ब में होती है, उनकी पीठ में होती है, लेकिन मेरी औलाद अली की पीठ में है, मेरी नस्ल अली से जारी हुई है। तो लिहाजा अली की नस्ल अली की नहीं, मुस्तफा जाने रहमत की नस्ल। तो फमन हाज जकफी अबना अना व अबना अकुम, बुलाइए तुम अपने बेटों को बुलाइए, हम हमारे बेटों को बुलाए। तो सरकार ने अपना आना बेटों का मतलब यही समझा था कि बेटों से मुराद इमाम हसन और हुसैन है, तभी तो उनको लेकर आ रहे थे, तभी तो उनका क्या है लेकर आ रहे थे। तो अजीज़ान मोहतरम, ये मुकाम अहले बैत है, ये मुकाम जो है ना सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने का मुकाम है, और वो हस्तियां हैं जिनकी वजह से आज हमारा दीन महफूज है और जिन्होंने जान माल हर चीज़ की कुर्बानी देकर दीन को सही माना में हम तक पहुंचाया, ये उनका ऐसा एहसान अजीम है जिसका हम जो है ना हक अदा नहीं कर सकते। नहीं कर सकते तो मतलब ये नहीं कि पूरा छोड़ देना नहीं है, बल्कि उनके साथ, उनकी आल के साथ, सादात के साथ मोहब्बत और खैरखाही का जज्बा हमेशा रखना, क्योंकि ये ऐसा इन्वेस्टमेंट है जिसका बदला खुद सरकार शफात की शक्ल में देने वाले हैं। तो मेरी मुराद, मेरी गुजारिश ये है कि जहाँ तक हो सके सादात इकराम में जो गरीब हैं उनकी मदद कीजिए और उनका जो है ना लिहाज रखिए, उनका ख्याल कीजिए, उनके दुख दर्द में शरीक रहिए, उनकी ज़रूरियात की तकमील कीजिए, क्योंकि उसका बदला आपको शफात की शक्ल में मिलने वाला है। ये मोहब्बत की भी अलामत है। और खिदमत ऐसा मत कीजिए कि मैं उनकी ज़रूरत की तकमील कराऊँ, नहीं, खिदमत के दर्जे से कीजिए, पाकीज़ा माल से कीजिए, खिदमत के जज्बे से कीजिए, पाकीज़ा माल से जो है ना कीजिए, खिदमत समझ के कीजिए, क्योंकि आप उनका हक कुछ भी अदा नहीं कर सकते, क्योंकि वो उन लोगों की नस्ल से है जिन्होंने आपके दीन की हिफाजत की है, उनके दीन की हिफाजत की है, उनका हक, उनका बदला आप अदा नहीं कर सकते।
तो ख़ास तौर पर सादात इकराम जो है बास छुपे हुए होते हैं, बास नहीं जाहिर होते, बास गुरबत ज़रूरतमंद होते नहीं होते, लेकिन ऐसे लोगों को तलाश करके उनकी मदद कीजिए, उनका जो है ना लिहाज रखिए, उनका ख्याल कीजिए। तो अलगर्ज़ बातें तो बहुत हैं, लेकिन चंद बातें मैंने जो है ना आप हज़रात के सामने की हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है इनकी, इन बुज़ुर्गों की मोहब्बत और अज़मत हमारे दिलों में जागुज़ी फरमा, इनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमा, इज़्ज़त व आफ़ियत की ज़िंदगी दे और ईमान पर हमारा ख़ातिमा फरमा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़दमों में हमारा हश्र फरमा, आपकी शफ़ात उज़्मा से हमको बहरवर फरमा, आपके दस्त मुबारक से जाम कौसर पीना नसीब फरमा, जन्नत में आपकी ग़ुलामी मईत और इफ़ाक़त नसीब फरमा। परवरदिगार आलम हज़ारहा रहमतें और बरकतें और अनवार का नाजिल फरमा उन मुक़दस हस्तियों पर जिन्होंने अपनी जान और माल खुर्मत तेरे दीन की जो है ना सलामती के लिए, तेरे दीन की हिफाजत के लिए मैदान करबला में लुटा दिया। ऐ अल्लाह बिलखसूस जो है ना सगीदी व मौलाई इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर अपनी खुसूसी रहमतें और इनायतें और अनवार को नाजिल फरमा, जिन्होंने तेरी उम्मत के तक सही दीन को पहुंचाने के लिए और तेरे नबी के दीन की हिफाजत के लिए अपनी जान माल औलाद सबको कुर्बान कर दिया। ऐ अल्लाह उनके जज्बे शहादत और जज्बे ईमानी और जज्बे उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे दिलों में मौजज़न फरमा। व सल्लल्लाहु तआला व सल्लम अला खैरि खल्क़ी सय्यदिना मुहम्मद व आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।